तीस सेकंड चलेगी भैया। पानी खोल जाता है। 50 मिनट में चाय खोल जाता है। 50 मिनट नहीं, सॉरी 50 सेकंड में नया चाय बन जाता है। नया चाय भी आप बना सकते हैं इसमें। हाँ मतलब नया चाय बन जैसे जाता कि है। चाय बना के रखे रहते हैं ना, तो गर्म करना हुआ तो कप के साथ डाल दिए, फ्रेंड उस समय क्यों नहीं बन रहा है? पावर से में चल गया। अच्छा पिज्जा उज्जा कोई बना है, राइस चावल सब बनवा है? राइस वाइस बनता है हाँ।